वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम मोहम्मद मुदस्सिर मुनीर है। अच्छा, ये मेरा पहला टाइपिंग टेस्ट है। पहला टाइपिंग टेस्ट है। अच्छा बेटा, एक क्वेश्चन हमने आपसे पूछना है। आप मुझे ये बताएं कि ये डेस्कटॉप पर नीचे नीले रंग की पट्टी नज़र आ रही है, टास्क बार। वेरी गुड जी, शाबाश। ठीक है बेटा, आप स्टार्ट करें टाइपिंग। गुड। ये आपने नॉर्मल पे करनी है जी, लॉन्ग पे नहीं, नॉर्मल पे। यस यस, टाइम हमने और शार्ट कर दिया इसका। ठीक है जी, नॉर्मल पे। अब नॉर्मल पे और ज़्यादा अच्छे नंबर आने चाहिए। यहाँ हम आपको दिखाएंगे अच्छे तरीके से मुदस्सिर को। मुदस्सिर दर हकीकत फैसलाबाद से बिलोंग नहीं करता, लेकिन ये यहाँ पे कोर्स कर रहा है हमारे पास। शाबाश, इसको करीब करके देख लें। कितना है जी? 50। हाँ 50, 50 वर्ड पर मिनट। बेटा ये तो काम ख़राब हो गया। 50 से ऊपर अगर आप बढ़ते तो फिर आपके नंबर 25/25 आने थे, लेकिन ये 50 से कम अकाउंट होंगे। एक मौका हम आपको और देते हैं, आप शॉर्ट ऑन करें शॉर्ट टाइपिंग में। यहाँ पर एक दफ़ा और टाइप करके दिखा दें। वीडियो आपकी कंटिन्यू है अभी भी इसी तरह से। शाबाश शाबाश, बिल्कुल रिलैक्स होके लिखें आप। यस, ओ वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड, शाबाश। 66 जी? यस सर। हाँ शाबाश मुदस्सिर, वेरी गुड। हम 66 की नोट करेंगे यहाँ तक, और आपके नंबर इस वक्त पूरे हैं 25/25, और आप 60 से ऊपर वाले अवार्ड के भी हकदार हैं। थैंक यू बेटा।